वेलकम गाइस, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों, आज हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं चीपेस्ट प्राइस पीसी, बेहद ही पावरफुल वीडियो एडिटिंग पीसी या फिर हम कहें एक गेमिंग पीसी, और वो भी एक चीप प्राइस के अंदर, जो कि हम असेंबल करेंगे। उनके मैं सारे कंपोनेंट, सारे पार्ट्स के रेट आपको बताऊंगा। आप अपने बजट के अकॉर्डिंग उन पार्ट्स को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कौन सा पार्ट्स लेना चाहेंगे, सभी पार्ट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम पीसी असेंबल करेंगे, आपको वीडियो एडिटिंग करके दिखाएंगे, उसकी रेंडरिंग दिखाएंगे। बट पहले मैं ये बता दूं कि पार्ट्स हमारे कौन कौन से हैं और किस किस चीज़ की हमको ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हमने लिया है कैबिनेट। ये हमने परचेज करी है आंट की एसपोर्ट ICE 311 MT। प्राइस लास्ट में जिक्र करेंगे, अभी हम सिर्फ पार्ट्स देख लेते हैं और असेंबल करेंगे, तब आप देखना कि कैसे पार्ट्स हैं। इसके बाद एक SSD हमने परचेज करी है, कर्सियल की SSD है 500 GB NVMe M.2 SSD। इसके बाद प्रोसेसर हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे AMD का Ryzen 7 5700। रैम फिलहाल मैंने एक ही परचेज करी है, यदि आपकी रिक्वायरमेंट ज़्यादा है तो आप ले सकते हैं। मेरे पास 8 GB की रैम है, काफ़ी स्टाइलिश रैम है। ये है XPG 8 GB 3200 मेगाहर्ट्ज़ रैम है। इसके बाद नेक्स्ट मदरबोर्ड। मदरबोर्ड के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप सस्ते पे ना जाए, क्योंकि इस मदरबोर्ड में जो फैसिलिटीज़ है वो शायद इससे कम रेट में आपको कहीं भी नहीं मिलेंगी। ये मदरबोर्ड है MSI का B550M Pro VDX। इसमें वाईफाई, ब्लूटूथ इनबिल्ट आपको मिलता है। पावर सप्लाई मैं यूज़ कर रहा हूँ गीगाबाइट की 650 वाट की। आप कम लेना चाहिए, यदि आपने GPU यूज़ करना है तो आप कम से कम 650 वाट की पावर सप्लाई का यूज़ करें। यदि GPU यूज़ नहीं कर रहे हैं तो 550 वाट पावर सप्लाई ले सकते हैं। उसमें यह है आपका कुछ 1000-1200 रुपये के करीब बजट आपका बच जाएगा। इतना आपका पीसी कम पड़ सकता है। तो फटाफट से हम बिल्ड करते हैं, पीसी को असेंबल कराते हैं। इसके लिए मदद लेनी पड़ेगी, तो असेंबल कर लेते हैं और फिर मैं इसकी परफॉर्मेंस पे आपको दिखाता हूं। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं अपना टेक्निकल चैनल कंप्यूटर गुरुजी। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो गाइज पीसी हमारा पूरी तरह से बिल्ड हो चुका है। इसमें अब हम देखेंगे एक वीडियो एडिट करके। गेमिंग पीसी तो है ही, गेमिंग तो करना आसान है, लेकिन मुश्किल पड़ता है थोड़ा सा वीडियो एडिटिंग के लिए। लुक देखो काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छी लाइटिंग चल रही है यहाँ पे। तो हम एक वीडियो एडिट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले तो मैं अपना camtasia फोटो स्टूडियो चला लेता हूँ। यहाँ से हम camtasia को चालू करेंगे। यहाँ पे मैं कोई भी एक अपनी क्लिप ओपन करा लेता हूँ और उसमें से एक छोटी सी क्लिप बना के देखेंगे रिकॉर्ड करके। सबसे पहले तो एडिट करेंगे उस क्लिप को। तो एक मैंने ये क्लिप ली है, इसमें से सबसे पहले तो मैं एक छोटी सी क्लिप का अलग करा लेता हूँ, बाकी मेरे को ज़्यादा नहीं चाहिए। इसमें कई सारे हमारे टॉपिक रिकॉर्ड है, एक टॉपिक उठा लेते हैं। ये तो कैमरे की रिकॉर्डिंग थी और साथ में मैंने यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी उठाई है। साउंड मैं अलग से रिकॉर्ड कराता हूँ, तो साउंड भी मैंने यहाँ से लिए और दोनों को मैं थोड़ा सा मैच करा के तो साउंड को मैं वीडियो से थोड़ा सा मैच करा के और फिर यहाँ पे आपको एडिट करके दिखाता हूँ। मैं फालतू के जितने भी कट्स होंगे उनको तो रिमूव कर दूँगा और अपनी पूरी जो स्मूथली जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है मेरी उसको रख लेगा। तो ये काम मैं थोड़ा सा जल्दी कर रहा हूँ, फॉरवर्ड करके वीडियो को आपको दिखा रहा हूँ। इसमें जूमिंग भी हम जो भी मैं वीडियो में करता हूँ वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ। और घबराइए नहीं, मैं ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनाऊँगा। ये मैक्सिमम 8-9 मिनट का वीडियो तैयार करेंगे और फिर उसकी रेंडरिंग करके देखेंगे, तो बस कंप्लीट हो जाता है जल्दी से। अब देख रहे हो यहाँ पे जब मैं एडिट कर रहा हूँ, देखो कितनी स्मूथली है ना, फर्स्ट क्लास तरीके से और बहुत ही स्पीड से काम हो रहा है। मैं आपको बता नहीं सकता कितनी स्पीड से काम हुआ होगा। तो वीडियो कंप्लीट एडिट हो चुका है मेरा। ये वीडियो बना है मेरा, आपको दिखा रहा हूँ मैं यहाँ पे 10 मिनट का हो गया मेरा, है ना। 10 मिनट और 8 सेकंड का वीडियो कंप्लीट हुआ है तैयार। और इससे पहले वाले पीसी में जब मैं कन्वर्ट करता हूँ वीडियो, तो वो लगभग 20 से 25 मिनट या कभी कभी आधा घंटा भी लगा देता है। ठीक है, आप यहाँ पे टाइम नोट कर लीजिए, 10:28 हुए। साथ में मैं आपको टाइमर भी चलाऊंगा और टाइमर से भी आप देख पाएंगे कि कितने समय में ये कन्वर्ट होगा। और इसको मैं हाई रेजोल्यूशन, इसको 180 में करके देखते हैं। पहले थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा, 180 में करते हैं तो टाइम का हमको पता चल जाएगा। ठीक है, अब मैं इसको चलाऊंगा रेंडरिंग, साथ में फ़ोन भी रख लेते हैं इसके अंदर। मैं टाइमर सेट करा देता हूँ और टाइमर सेट करने के बाद आप देखोगे दोनों चीज़ों को, वीडियो को भी मैं फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा। पहले तो मैं करता हूँ इसको वीडियो को फिनिश। ठीक है, जैसे फिनिश करेंगे इस टाइमर को भी मैं चला दे रहा हूँ। क्लियर, हमारा टाइमर भी चल गया और आप देख रहे हो रेंडरिंग भी हमारी स्टार्ट हो चुकी है। थोड़ा सा फास्ट कर दिया है मैंने वीडियो को, जिसमें आप थोड़ा सा जल्दी देख पाएंगे। तो थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। अभी जो 10 मिनट का वीडियो मैंने आपको बताया था आधा घंटा तक लग जाता है मेरे पहले वाले पीसी में, और जो अब ये पीसी मैंने बनाया है इसमें आप देख पा रहे हो अभी लगभग 2 मिनट ही हुए हैं, 2 मिनट 10-11 सेकंड के करीब, और ये आधे के करीब क्लियर हो चुका है। तो इस हिसाब से तो 5 मिनट भी पूरे नहीं लगने वाले हैं शायद। तो स्पीड आप देख सकते हैं, वीडियो 180 में कन्वर्ट होने लग रहा है। ये लीजिए कंप्लीट होने वाला है हमारा कन्वर्जन यहाँ पे, और ये फिनिश 100% हमारा वीडियो क्लियर हो चुका है। और टाइम कितना है, अभी मैंने स्टॉपवॉच रोका नहीं है, लगभग ये पूरा इसने 4.5 मिनट भी नहीं लिए होंगे, लेकिन लगा लेते हैं 4.5 पौने 5 मिनट में वीडियो कन्वर्ट हो गया, राइट। तो गाइस आपने देखा, हमने वीडियो एडिट किया, उसकी रेंडरिंग आपको दिखाई, तो आपको पता चल गया होगा कि वीडियो एडिटिंग के लिए
ये वाला पीसी या ये कॉन्फ़िगरेशन हम कहें तो काफ़ी बेस्ट है, प्राइस में भी काफ़ी चीप है। या आप इसे थोड़ा सा और लो लेना चाहते हैं तो भी मैंने रिकमेंड किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सभी पार्ट्स के लिंक मिल जाएंगे। और यदि इन सभी पार्ट्स को आप डिटेल से जानना चाहते हैं, सभी की परफॉर्मेंस के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट्स में लिख के बताएं। हम एक एक पार्ट्स को डिटेल से और बारीकी से आपको समझाएंगे कि कौन से पार्ट्स की क्या परफॉर्मेंस है, क्या उसका प्राइस पड़ता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में कमेंट्स में बताएं। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें, और यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।